श्री रामचरितमानस गान। संतों और दुष्टों की वंदना के पश्चात तुलसीदास जी प्राणी मात्र की वंदना करना भी नहीं भूले हैं। 84 लाख योनियों से स्वेदज, अंडज, उद्भिज तथा जरायुज ये 4 प्रकार के जीव जल, पृथ्वी तथा आकाश में रहते हैं और उनसे भरा हुआ ये समस्त जगत भक्त कवि को सीता राममय प्रतीत होता है। हवा के साथ धूल आकाश पर चढ़ जाती है और फिर वही नीचे बहने वाले जल की संगत में कीचड़ बन जाती है। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, किंतु वही सुसंग पाकर सुंदर स्याही वन धर्मशास्त्र लिखने के काम में आता है। जड़ और चेतन सभी को राममय जान तुलसीदास जी हाथ जोड़ उनकी वंदना करते हुए अपनी अल्प बुद्धि तथा अक्षमता प्रकट करना भी मर्यादा के अनुकूल पाते हैं। मानव की बुद्धि छोटी है और श्री राम का चरित्र अतः श्री राम का चरित्र गायन अपनी ढिठाई मान वो सज्जनों से क्षमा याचना करते हैं। पवन प्रसंगा कीचई मिलई नीच जल संगा साधु असाधु सदन सुख सारी सुमि रही राम देहि गनि गारी। संगति कारिक होई लिखिय पुराण मंजु मसी सोई सोई जल अनल अनिल संघाता होई जलद जग जीवन दाता। ग्रह भेषज जल पवन पट पाई कुजोग सुजो हो ही कुबस्तु सुबस्तु जग लख ही सुलक्षण लो। प्रकाश तम पाख दुहु नाम भेद विधि की शशि शोषक पोषक समुझी जग जस अप जस दी। जड़ चेतन जग जीव जत सकल राम मैं जान बंदौ सबके पद कमल
जोरी जुग पानी। रजनीचर कृपा करहु अब सर। आकर 484 जाति जीव जल थल नभवासी, सिय राम मैं सब जग जानी, करूं प्रणाम जोरी जुग पानी। जानी कृपा कर किं कर मोहू, सब मिली कर छाड़ी छल छोहू। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करूं सब पाही। करन चहूं रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरी चरित अवगाह। सूझ न एक अंग उपाऊ, मन मति रंग मनोरथ राऊ। मति अति नीच ऊंची रुचि आछी, चहिय अमीय जग जुरही न छाछी। छमि हहि सज्जन मोरी ढिठाई, सुनि हहि बाल बचन मन लाई। जौं बालक कह तो तरी है बाता, सुनहि मुदित मन पितु अरु माता। हसि हहि कूर कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। निज कबित के ही लाग ननी का, सरस हो अथवा अतिथि का। जे पर भनिति सुनत हर शाही, ते पर पुरुष बहुत जग नाही। जग बहु नर सर सरी सम भाई, जे निज बाढ़ी बढ़ही जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देख पूर विधु बाढ़ई जोई। श्री रामचरितमानस गान।